दोस्तों, आप गर्मियों में फ्रिज का ठंडा ठंडा पानी तो पीते ही होंगे, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि फ्रिज में पानी ठंडा कैसे होता है। दरअसल दोस्तों, कंप्रेसर रेफ्रिजरेटर वाष्प को नियंत्रित करता है, ये दबाव को बढ़ाता है और रेफ्रिजरेटर के बाहर कोइल्स में धकेलता है। जब कोइल्स में गर्म गैस रसोई के ठंडे हवा के तापमान में मिलती है तो यह तरल बन जाती है। सर्द फ्रिज के अंदर की गर्मी को अवशोषित करता है, जिससे कि हवा ठंडी हो जाती है और उसमें रखा पानी भी ठंडा हो जाता है। वैसे दोस्तों, आपको फ्रिज का पानी ज्यादा अच्छा लगता है या मटकी का, मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी और वीडियो के लिए मुझे को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देंगे।